Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. हेलो व्यूज़, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? आज का जो कमेंट मैं लेकर आया हूँ वो है बर्ज गुरु का। उन्होंने लिखा है कि भाई कोकटल ईयर में कितनी दफ़ा ब्रीड करते हैं। इसी तरह मुझे कमेंट बजरी एंड लव बर्ड्स इन्फो का भी है। उन्होंने भी लिखा है कि भाई कोकटल ईयर में कितनी दफ़ा ब्रीड करते हैं। इन दोनों का क्वेश्चन बहुत ही ज़बरदस्त है। इसी तरह आप लोग भी मुझे कमेंट किया करें, ठीक है। कमेंट करने से पहले आप मेरे चैनल पे विज़िट कर लिया करें। कहीं ये ना हो कि ये वीडियो मैंने पहले से अपलोड की हो और आप लोग मुझसे पूछते थे कि भाई इस चीज़ के बारे में बताएं, और वो वीडियो मैंने पहले से अपलोड की हो और वो वीडियो मैं बाद में बनाऊँ ही ना, और यहाँ पर आप लोग का दिल खफा हो जाए कि यार भाई हमारा कमेंट नहीं पढ़ते या वीडियो नहीं बनाना चाहते। या पहले आप लोग कमेंट करने से पहले वीडियो देख लिया करें कि कहीं मैंने ये वीडियो बनाई तो नहीं है, ठीक है। तो अब वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि कोकटल पैरट जो है 13 मंथ के बाद ब्रीडिंग के काबिल हो जाता है, ठीक है। आप लोगों ने अब ये डिसाइड करना है कि आप लोगों ने इससे क्लच कितने लेने हैं, ठीक है। अब आप लोगों को ये कंफ्यूज हो रहा है कि भाई ये कितने क्लच देगा, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि साल में ये है कंटिन्यू ब्रीडिंग करता रहता है, ठीक है। तो इसका जो बीच में गैप आता है, ठीक है, सिर्फ 2 मंथ का, क्योंकि 2 मंथ के बीच में ही इसने अंडे देने हैं और 2 मंथ में ही इसने बच्चे बड़े करने हैं। तो टोटल 2 मंथ आपके लगेंगे एक क्लच में। तो इसी तरह आप लोगों के 12 महीने होते हैं, ठीक है। 12 महीने में अगर हम लोग इसी तरह 2-2 क्लच हम लोग करें तो हमारे पास 6 क्लच आते हैं। पर अमूमन हमारे पास कम से कम 5 या 4 क्लच आएंगे पूरे साल, ठीक है। मैं पूरे साल की बात कर रहा हूँ, मैं ना गर्मियों की बात कर रहा हूँ ना सर्दियों की बात कर रहा हूँ। और अगर आप लोग चाहते हैं कि यार हम लोग इससे ज़्यादा ब्रीडिंग लें, तो इसका सबसे आसान तरीका ये है कि आप लोगों ने जब देख लेना कि इसके बच्चे थोड़े बड़े हो जाए, सेल्फ के होने वाले हों, मतलब आप हैंड फीड करवा सकते हैं, तो इसके बच्चे आप हटा दें। फिर फौरी तौर पे 15 या 20 दिन के बाद दोबारा क्लच दे देंगे। जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि दोनों सीज़न में ये आपको 6 क्लच देगा या 5 क्लच देगा, उस तरह जिस तरह आप लोग ये बच्चे हटाते जाएंगे तो फिर आपके पास शायद हो सकता है ये 8 क्लच दे, ठीक है। अब यहाँ पर एक और हम लोग एक बात करेंगे कि यार इसको रिलैक्स भी देना, ये नहीं है कि आप लोगों ने इससे ब्रीडिंग ही लेते जाए। इससे क्या होगा, ब्रीडिंग तो आपके पास आएंगी, बच्चे भी आपके पास आएंगे, ठीक है। पर क्या होगा, फीमेल होगी वो ख़राब हो जाएंगी या मेल होगा वो ख़राब हो जाएगा। आपके पास दोनों मरने के चांस होंगे कि या फीमेल आपके पास मर जाएंगी या मेल ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोगों ने क्या करना है कि जब 2 क्लच या 3 क्लच ले ले, ठीक है, उसके बाद इनको 1 मंथ के लिए इसको छोड़ दें। वो 1 मंथ होगा वो या गर्मियों में, सख्त गर्मियों में आप लोग छोड़ दें या सख्त सर्दियों में आप लोगों ने छोड़ देना है। दोनों मतलब 2 मंथ आप छोड़ दें। सख्त सर्दियों में भी 1 मंथ इनको रिलैक्स दे और गर्मियों में भी आपने इसको छोड़ दें, क्लच नहीं दे। उसमें क्या करना है, आपने इसको अच्छी डाइट दे, अच्छी खुराक दे, बॉक्स हटा दे, ठीक है। और मैं तो यही आपको कहूँगा कि अगर आपके पास खुला पिंजरा है, मतलब कॉलोनी टाइप पिंजरा है, ठीक है, जिसमें ये अच्छी फ्लाई कर सकते हैं, उसमें छोड़ दे। फिर उसके बाद जब 1 महीना पूरा हो जाए दोबारा आप लगा दें, बॉक्स लगा, फिर आप देखिए कि आपके पास कितनी प्यारी क्लच आएंगी। अब आप लोगों को आई थिंक आप लोगों को समझ आ गई होगी कि साल में जो है ये 4 या 5 मरतबा क्लच दे देता है, ब्रीडिंग कर लेता है, ठीक है। अब आप लोग अगर लेना चाहते हैं हैंड फीड पे बच्चे, तो फिर आपके पास ये 8 क्लच ये दे देगा बासानी, ठीक है। और बीच में आप लोग रिलैक्स पे मतलब इसको आराम भी दे सकते हैं। जिस तरह मैंने आपको कहा 1 महीना आप इसको छोड़ दें, 1 महीने में ये रिलैक्स हो जाएंगे, फिर उसके बाद ब्रीडिंग आप लोग लेते रहे कंटिन्यू। इस तरह आपके परिंदे भी ख़राब नहीं होंगे। आई होप आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ आ गई। अब समझ आ गई है तो लाइक का तो बटन दबा दें, ठीक है। और अगर फिर भी समझ नहीं आई है, अगर आप लोग चाहते हैं कि दोबारा मैं ऐसी वीडियो सही तरीके से बनाऊं, तो डिसलाइक कर दे यार, कोई इशू नहीं है। और अपनी दुआ में याद रखें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.